बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाक देसी हेल्थ चैनल देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब दोस्त अहबाब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, आमीन। नाज़रीन, आज मैं आपके लिए नज़ले ज़ुकाम के लिए नुस्खा लाया हूँ। दरअसल मौसम भी चेंज हो रहा है। सर्दी से नज़ला ज़ुकाम खांसी का इलाज ये एक किस्म का वायरस है। इस वायरस का हदफ हमारे निज़ाम तनफ़ुस होता है। ज़ुकाम भी निज़ाम तनफ़ुस की बीमारी है, मगर इसका वायरस मुख्तलिफ होता है। नज़ला ज़ुकाम उस वक्त होता है जब इसका वायरस नाक, हल्क, सांस नालियों और फेफड़ों समेत हमारे पूरे निज़ाम तनफ़ुस को मुतासिर करता है और ये वायरस क़ुव्वत मुदाफ़ियत की कमज़ोरी से हमला आवर होते हैं। नाज़रीन, नज़ले की इब्तदा अलामत में बुखार, थकन, जिस्म, सर दर्द, सर्दी का लगना, गले में ख़राश और खांसी शामिल हैं। नज़ले की शदीद हालत 3 से 4 दिन रहती है और अलबत्ता खांसी को ख़त्म होने में 1 हफ़्ता लग जाता है। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं। शुक्रिया। नाज़रीन, चलते हैं नुस्खे की तरफ। नुस्खा नोट कर लें। दारचीनी 1 टुकड़ा, लौंग 3 अदद, किलवंजी 3 चुटकी, 1.5 कप पानी में उबालें। जब कप रह जाए तो इसमें शहद या देसी गुड़ डालकर इस्तेमाल करें। अगर शहद और गुड़ घर में मौजूद न हो तो करीबी मेडिकल स्टोर से शरबत तुलसिया देसी है, इसका इस्तेमाल करें। 1 कप कहवा में 1 से 1.5 चम्मच इस्तेमाल कर सकते हैं और इस शरबत का भी बहुत अच्छा रिज़ल्ट है। दिन में 2 वक्त ले सकते हैं। नाज़रीन, ये आप लोगों के सामने एक टैबलेट रखी हुई है। ये अशरफ कंपनी की है। इसका भी बहुत अच्छा रिज़ल्ट है। नज़ला ज़ुकाम, सर दर्द, एसाबी कमज़ोरी को दूर करती है और बलगमी बुखार के लिए बहुत ही मुफीद है। इसका तरीका इस्तेमाल मैं आप लोगों को बता देता हूँ। सुबह, दोपहर, शाम 1-1 टैबलेट पानी से लेनी होती है और इसको 4 टाइम भी इस्तेमाल कर सकते हैं शदीद हालत में। शुक्रिया। नाज़रीन, ये थी आज की वीडियो। कल फिर एक वीडियो के साथ हाज़िर होंगे इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।